कबूतरबाजी तो आपने बहुत देखी होगी, लेकिन चाइना में सबसे हाई लेवल पर कबूतरबाजी की जाती है। लोग लाखों डॉलर की कबूतरबाजी लगाते हैं। कबूतरबाजी में चाइना के अमीर तरीन लोग हिस्सा लेते हैं, जिनके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां होती हैं, जिनके पास माल और दौलत होती है। चाइना के लोग कोई भी बिजनेस करते हैं वो दिल लगाकर करते हैं। चाइना की लड़कियां भी किसी से कम नहीं, वो भी कबूतरबाजी में हिस्सा लेती हैं। चाइना की लड़कियां हर बिजनेस में बिल्कुल मर्दों की तरह काम करती हैं। चाइना की इस लड़की ने अपने घर में कबूतर फार्म बनाया हुआ है और ये भी कबूतरबाजी करती है। जब ये सीटी बजाती है तो सारे कबूतर वापस आ जाते हैं। चाइना के लोगों की कबूतरबाजी का अंदाज बिल्कुल अनोखा है। इनके कबूतर लाखों डॉलर के होते हैं और आला नस्ल के होते हैं।